हाय गाइस, सूरत बर्ड्स व्लॉग में आपका स्वागत है। हमारे बगीच में जो अंडे दिए थे वो आज हमारे बगीच में मट्टी से बाहर फेंक दिए और दूसरी मट्टी में जाकर फेंक दिए। जैसे आप देख सकते हैं ये हमारे जो अंडे हैं वो बगीच में मट्टी से बाहर फेंक दिए। ये भी अंडा खराब हो गया है। दोनों अंडे हमारे बगीच में बाहर फेंक दिए मट्टी से, फिर दूसरी मट्टी में जाकर बैठ गए।